एक बार की बात है, एक छोटे से सुंदर बगीचे में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी। एक दिन उसे घास के बीच एक बहुत बड़ा और स्वादिष्ट रोटी का टुकड़ा मिला। वह बहुत खुश हुई और सोचने लगी कि वह इसे अकेले ही खा लेगी। लेकिन तभी उसने अपने भूखे दोस्तों को पेड़ की डाल पर उदास बैठे देखा। चिड़िया को एहसास हुआ कि अकेले खाने में वो मजा नहीं है जो सबके साथ है। उसने जोर से आवाज लगाई और अपने सभी दोस्तों को नीचे बुला लिया। सबने मिलकर खुशी खुशी वह रोटी खाई और बहुत मजे किए। उस दिन छोटी चिड़िया ने सीखा कि अपनी चीजें दूसरों के साथ बांटने से खुशी दोगुनी हो जाती है। क्या आप भी अपने दोस्तों के साथ अपनी चीजें बांटते हैं?